الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ترجمة: وہ رحمان ہی ہے جس نے قرآن کی تعلیم دی، اسی نے انسان کو پیدا کیا، اسی نے اس کو بات واضح کرنا سکھایا. سورج اور چاند ایک حساب میں جکڑے ہوئے ہیں، اور بیلے اور درخت سب اس کے آگے سجدہ کرتے ہیں، اور آسمان کو اسی نے بلند کیا ہے، اور اسی نے ترازو قائم کی کہ تم تولنے میں ظلم نہ کرو، اور انصاف کے ساتھ وزن کو ٹھیک رکھو اور تول میں کمی نہ کرو، اور زمین کو اسی نے ساری مخلوقات کے لیے بنایا ہے، اسی میں میوے اور کھجور کے گابھوں والے درخت بھی ہیں، اور بھوسے والا غلہ اور خوشبودار پھول بھی. اب بتاؤ کہ تم دونوں اس پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کے جھٹلاؤ گے. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. Ladies and gentlemen, I will request you to please rise for the national anthem. Ladies and gentlemen, let's start this ceremony formally with highlighting the World Bank's study that led to this project. As we all know, there's a huge gap between the existing infrastructure in Karachi and the service delivery, for which in 2016 an assessment study was done, which was called the Karachi City Diagnostic. This study estimated that Karachi needed an investment of $10 billion for about 10 years if it were to address its infrastructure gaps. It was this study that gave us the blueprint for KNIP, and in 2017, the Planning and Development Department of the then government, with the assistance of the World Bank, launched the Karachi Neighborhood Improvement Project.
The aim of KNIP, ladies and gentlemen, was to make Karachi into a more livable, resilient, inclusive, and competitive city. KNIP aimed to improve three key neighborhoods of Karachi: Sadar, Malir, and Kurangi. Phase one of KNIP had three components. The first one was People's Square, which was inaugurated by the Honorable Chairman Bilawal Bhutto Zardari on 14th of August last year. The second is the rehabilitation of this road, this project for which we are here today. Work on this, ladies and gentlemen, commenced in July 2019 and ended in November 2020. The third component is the Malir component, and that will, inshallah, be completed by next month. There's a fourth component which was recently added, a one-window facility for ease of doing business in Sindh Building Control Authority. Ladies and gentlemen, I would now like to invite the leader of all these things, this landmark KNIP project, which I just described, for which we are here today, that you can witness for yourself, Chairman Planning and Development Board, Mr. Mohammad Wasim, to please come on stage for the welcome address. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Honorable Chairman, Pakistan People's Party, Mr. Bilawal Bhutto Zardari, Honorable Chief Minister of Sindh, Mr. Murad Ali Shah, Honorable Ministers of the Government of Sindh, Honorable Parliamentarians, friends from media, my colleagues, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum, Happy New Year, and a very good afternoon. I would like to take this opportunity to welcome and express my profound gratitude to Mr. Bilawal Bhutto Zardari, Chairman Pakistan People's Party, for his gracious presence on this occasion of inauguration of this wonderful project, constructed for the residents of Ibrahim Haidari and Kurangi, which has focused on rehabilitation and reconstruction of Kurangi Road 9000 from Fisherman Churangi to Ibrahim Haidari village. As Ms. Farah has enumerated, we have a huge gap between the infrastructure and service delivery. Ladies and gentlemen, if you would like to see this vibrant and the financial and economic hub of the country as one of the most inclusive, participative, resilient and competitive cities of the world, we have to make that investment in different sectors of the economy, and we are still lacking behind in these sectors. First of all, potable water for the populace of the city, the sewage treatment, the solid waste management, the storm water drains, cleaning, etc., construction of internal roads, and above all, a mass transit system for the city of Karachi. Well, ladies and gentlemen, in order to make this vision a reality, the government of Sindh, under the able leadership of the Honorable Chief Minister, Mr. Murad Ali Shah, is working day and night to accomplish these targets set by him. Completion of the Kurangi Road, inauguration of the People's Square on 14th of August, 2020, and the third project, which is also in line, would be inaugurated within next 3-4 weeks, and that is a road improvement of road in Malir district, and that would be inaugurated very soon. Because there is a huge investment gap and we have limited financial resources, so we are filling that gap through PPP mode also. Some very good projects under the public-private partnership mode are in progress. And sir, today even I convened that TFAC meeting for the link road between M9 and N5, and you would be glad to learn that the lowest bid is far below what we estimated. And we are going to declare the preferred bidder very soon, and then we would take it to the PPP policy board for its approval. So here, taking opportunity of this occasion, let me very briefly state about the assistance from the International Development Partners for the city of Karachi. Although we are executing certain number of projects through our ADP, with the help of Federal Bank through PSDP, the public-private partnership mode, but the support of international development partners is also very immense. So I would like to quote six projects very briefly. The first one is KNIP, and it is focused on fast, low-cost, and high-impact interventions to emergent city needs, especially in creating open spaces, rehabilitation of internal roads, etc. The Karachi Water Sewerage Services Improvement Project, and it has been visualized to strengthen the capacity of the Karachi Water and Sewerage Board and to restructure it.
It's a $1.6 billion initiative which has to be executed in different phases. The two major projects which we are going to undertake under the KWSSIP is the construction of an augmentation plan to distribute and supply 260 MGD of additional water from K4, that is the Greater Karachi Water Supply Scheme, and construction of a treatment plant in Kurangi area near Pakistan Refinery to treat the sewage which is going straight into the Raymond Sea without any treatment and causing not only health hazards but nuisance for the localities living in the coastal areas. Then, ladies and gentlemen, we have CLEC, the Competitive and Livable City of Karachi, and the development objective is to improve urban management service delivery and the business environment in Karachi. Through this project, we are focusing on ease of doing business. That is an index which is in which the World Bank rank about 190 economies of the world every year, and it is being published at the end of October every year. So this year it has been delayed because of the COVID-19 situation. But ladies and gentlemen, I'm very proud to share with you that last year we improved 28 notches from 136 to 108th position. And our country was recognized as the top reformer in South Asia and sixth reformer in the world, along with Saudi Arabia, Bahrain, Tajikistan, Kuwait, and China. What we are looking at is of doing business to provide a conducive environment to start a fresh business. And the major ingredients are construction permits, paying taxes, getting electricity, registering property, getting credit, protecting investors' interest. So we are focusing on that under the leadership of the Honorable Chief Minister, and definitely we would accomplish our targets. And it is a continuous struggle. We have to, because other economies of the world are also competing with us. So we have to be slightly ahead of them. Then we have a SWEEP, Solid Waste Emergency Efficiency Program, and we all know solid waste management is a big challenge for us. In order to address that and improve the overall hygiene conditions in the city, we are about to launch this SWEEP program. We are going to construct two landfill sites at Jam Chakro and Dhabeji, and three garbage transfer stations to improve the overall hygiene conditions in the city of Karachi. Then we have two BRTS, Bus Rapid Transit System, corridors projects. The first one is Red Line, which is Asian Development Bank funded, and it would originate from Model Colony and it would culminate at Meriwether Tower. It's a 78.4 billion rupees program, and we expect that there would be a ridership of about 320,000 passengers per day. Then we have a yellow BRTS line with the help of World Bank. It would originate from Dau Churangi in Kaidabad, very close to this area, and it would culminate at Numaish. So, ladies and gentlemen, I once again welcome all the distinguished guests. On this occasion, I would like to thank the Honorable Chief Minister for his leadership, guidance, and support, Sayyid Nasir Hussain Shah Sahib for his encouragement and close liaison, and Mr. Murtaza Wahab for his invaluable support, projection, and innovative ideas to make Karachi a world-class city with conducive environment and modern infrastructure. I would also like to express my profound gratitude to the former country director of World Bank, Mr. Ilango, for his consistent support, and the current country director, Mr. Naji Bin Haseen, for his support to the province of Sindh in every sector of the economy, and above all, the KNIP team under Mr. Asghar Memon, who had worked day and night despite COVID-19 situation and urban flooding in the city of Karachi. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you, Waseem Saab. Ladies and gentlemen, KNIP's journey, as Waseem Saab said, has been exemplary. We would now like to show you a couple of short documentaries highlighting KNIP's successes. Ladies and gentlemen, let me take you on the journey of Kurangi Road 9000. Kurangi area with a dense and vulnerable population of 400,000, also comprising of a fishing village with no infrastructure, was identified by Government of Sindh in collaboration with the World Bank Group for rehabilitation and reconstruction through Karachi Neighbourhood Improvement Project under its component of enhancing public space and mobility improvements in selected neighbourhoods of Karachi. Open public spaces are extremely important in any metropolitan city, and it was in this context
the Karachi Neighborhood Improvement Project was conceived by the government of Sindh. I am very pleased to inform you that with the assistance of the World Bank, this project has been turned into a reality. You saw earlier last year that an open space in the old city area of Sadr was conceived and developed and opened for public, which has become a very valuable attraction to the city of Karachi. This is the second phase where the old densely populated area of Korangi and Ibrahim Hedri have been developed. Each sub-project is responsive to the local context and beneficiaries' needs. Residents in Korangi faced conditions of reduced mobility, with sections of roads severely broken down, lack of sidewalk maintenance, pedestrians were forced to walk in or near active traffic lanes, leading to potential accidents, contributing to traffic hazards. Assalamualaikum chacha. Waalaikum salam. Chacha, kitne saalon se is area mein rehte hain? Is area mein tak 12 13 saal ho gaye. 12 13 saalon se. Aur kaam kya karte hain aap yahan? Panchar ka. Panchar ka kaam karte hain. Acha, hukumat e Sindh Karachi Neighborhood Improvement Project ke through ye sadak bana rahi hai, jware mein aap kya kehna chahenge? Ye road thoda double hona chahiye. Choda road ho. क्योंकि पतला रोड है, आने जाने में गाड़ियों में मोटरसाइकिलों के एक्सीडेंट बहुत होते हैं। अगर हुकूमत ये काम कर दे तो बड़ी मेहरबानी होगी कि हम लोग यहाँ पे सुकून से और आराम से घूम फिर सके रात के टाइम में। Karachi Neighborhood Improvement Project has implemented rehabilitation of Korangi Road 9000 from Fisherman Churangi to Ibrahim Hedri Village. Ladies and gentlemen, it is a matter of great honor and privilege for me to be a part of this inauguration ceremony for the rehabilitation and reconstruction of Korangi Road 9000, Fisherman Churangi to Ibrahim Hedri Village. This is a New Year gift to the residents of these localities by the government of Sindh. Karachi Neighborhood Improvement Project with the support of World Bank was aimed to enhance open spaces for general public and definitely creating an environment where people can come and have a very good time. The development works include upgrading the main road, sidewalks with existing right-of-way, reorganizing vehicular traffic lanes to provide adequate spaces for pedestrians, rehabilitation of existing roundabout as a public space on an area of 65,000 square feet, depicting fisherman life with an 8.5 meter long boat model and monument, installation of gazebos and planters, median and linear parks, new construction of a well-designed single carriageway by making the slopes gentle for the vehicles to access Ibrahim Hedri village, LED lighting and road calming feature, improvement in drainage service, water supply, sewage and stormwater drainage, improvement in mobility through well-designed bus stops, creating designated spaces for trash disposal. Through this development project, we have made an effort to bridge the gap between urban and peri-urban localities of Korangi and have involved communities to bring more inclusiveness and ownership for this project. Under this sub-project, one of the largest public artwork wall of 12,500 square feet in Ibrahim Hedri village has been painted by local artists depicting underwater life, which has turned the walls into visually interactive spaces. Approximately 220 trees above 2 meter height have been saved and more than 2,400 trees and plants have been planted in the green spaces. The land prices along the corridor will provide economic uplift. The improved road provides a smooth ride to the travelers and has benefited a huge number of population that travels to the fishing village for business and personal purchases. Improvements in mobility to approximately 5,000 vehicles per day with timely access to markets, playgrounds and schools. Hukumat e Sindh Karachi Neighborhood Improvement Project ke through is area ki development karwa rahi hai, us lihaz se aap kya kehna chahenge? Demand ho gayi hai, acha ho gayi hai, kaam acha ho gaya, sanna jab kichad hoti hai sari kichad hota hai, bahut acha kaam ho gayi hai. Jo sham ko aate hain bachcha khush aate hain, idhar khelna udhar khelna bachcha khush aate hain. Government of Sindh in collaboration with the World Bank has launched Karachi Neighborhood Improvement Project
to transform Karachi into a more livable, inclusive and competitive mega city. Ladies and gentlemen, I hope you enjoyed the beautiful documentary and the music was splendid, I thought. I would now like to invite an honorable guest present with us here, MPA Sahab, Mr. Mehmood Alam Jamut. Please come on stage and say a few words, sir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mohtaram Janab Bilawal Bhutto Sahab,
चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब, ऑनरेबल मिनिस्टर्स, एमपीएस एंड एमएनएस, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आई वुड लाइक टू थैंक आवर चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब, जिन्होंने ये नेबरहुड प्रोजेक्ट इन गरीब माहीगीरों की तरफ कन्वर्ट किया। यहाँ के गरीब माहीगीर मोस्टली बेसिक फैसिलिटीज से काफी परेशान थे, और अब जैसे कि पूरे कराची में चेयरमैन साहब ये प्रोजेक्ट्स दे रहे हैं और दिन ब दिन कराची के हालात बेहतर होते जा रहे हैं, यहाँ का सेवरेज सिस्टम और खास तौर पे जो ये ट्रीटमेंट प्लांट्स का प्रोग्राम दे रहे हैं, जिनसे माहीगीर, क्योंकि पूरे कराची का सेवरेज ऑलमोस्ट हमारे समुन्द्र में जाता है, तो दिन ब दिन माहीगीरों की जो कैच है वो कम होती जा रही है। तो वंस अगेन आई वुड लाइक टू थैंक यू कि इन गरीब माहीगीरों की बस्ती में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन साहब और सीएम साहब की नजर आई। बल्कि मैं इनसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगा कि अगर ये आप नीचे देखेंगे, अभी बिलावल साहब नीचे गए थे और उन्होंने देखा सारी हमारी कोस्टल पट्टी, तकरीबन इब्राहिम हैदरी से लेके लट बस्ती तक 12 किलोमीटर की हमें अगर कोस्टल हाईवे मिल जाए और कोई स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इन गरीब माहीगीरों के लिए मिल जाए तो हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करेंगे उनका। थैंक यू वेरी मच सर। थैंक यू सर। Thank you, sir. I would now like to invite Agha Rafiullah, who is our respected MNA, to please come on stage and say a few words, sir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Janab Chairman Bilawal Bhutto Zardari Sahab, Janab CM Sindh Murad Ali Shah Sahab, मेरे पार्टी के सीनियर ताज अदर साहब, वकार मेहदी साहब, कराची डिवीजन के सईद गनी साहब, जावेद नागोरी साहब और पार्टी के वर्करों, दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो। मैं चेयरमैन साहब बेहद फखर से आज इस चीज का एतराफ कर रहा हूं कि वाकई में लीडरशिप, वाकई में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जैसा ही होना चाहिए। मुझे इस चीज पर फख्र है कि आप हमारे हलके में, हमारे बीच में आके हमारे मसाइल को एड्रेस करते हैं, हमारे मसाइल के ऊपर आपकी गहरी नजर है, और खास तौर से माहीगीर के हवाले से आपसे हमेशा बात होती रही है, हमेशा आपने कमिटमेंट किए। जैसे कि महमूद आलम जामोड़ साहब ने डिमांड की है, तो मैं आपको ये खुशखबरी दूं कि चेयरमैन साहब ने इसका वादा भी किया है और सीएम साहब और मुर्तजा वहाब साहब ने मुझे कहा है कि ये फाइनल हो चुका है, तो इंशाल्लाह सीएम साहब, चेयरमैन साहब इसकी बाकायदा अनाउंसमेंट भी करेंगे। सर, हमारा इलाका इसलिए हमेशा माहीगीर बदहाली का शिकार रहे, जब भी ये जाते हैं माहीगीरी करने के लिए तो वहां पर कोई हाल इनका इसलिए नहीं होता कि जो मुख्तलिफ एजेंसीज हैं वो उनको इस अंदाज में देख रहे होते हैं कि जैसे ये कोई खुदा ना खास्ता कोई इंडिया के हैं या क्या है। अमूमन इनको मुख्तलिफ मसाइल रहे, जिसका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसके इशू को एड्रेस किया और फिर पुलिसिंग वापस ली मैरीटाइम से, और खुद सिंध गवर्नमेंट कर रही है, जिसका अब सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन बाकी है। आपसे रिक्वेस्ट है कि इसकी तरफ खसूसी हिदायत की जाए कि हमारे इश्यूज माहीगीर जब समंदर में जाते हैं उनका एक अल्लाह आसरा है या उसके बाद सिंध गवर्नमेंट आसरा होती है, लेकिन चूंकि पानी के बीच में होते हैं इस किस्म का इशू होता है कि बाप बेटा रिश्तेदार सारे एक कश्ती में होते हैं और वो इस किस्म की तजलील कर रहे होते हैं कि बेटे को बाप के सामने शर्म आ रही होती है। माहीगीरों से चीजें छीनना, माहीगीरों से अपनी मर्जी के पकवाना,
तो इस किस्म के इश्यूज हैं जो कि हमेशा पानी के बीच में हमारे लोगों के साथ किए जाते हैं। यहां जब आ जाते हैं तो सुख का सांस ले लेते हैं कि चलो वापस अपने उसमें आ गए। तो ये सीएम साहब से मेरी स्पेशली रिक्वेस्ट है कि माइग्रेंटों का ये वाला इशू हमारा हल कराया जाए, ताकि ये लोग पाकिस्तान के वो लोग हैं सर जब पाकिस्तान बनने से पहले भी ये लोग आबाद थे। मुख्तलिफ गोट देहात आबादियां इनकी जो मौजूद हैं, ये देखा जाता है कि जी ये गोट हैं, इनकी ये अनरेगुलर आबादी है, जबकि खुदा ये पाकिस्तान से ज्यादा रेगुलर है, क्योंकि पाकिस्तान बनने से पहले ये लोग यहाँ पर आबाद थे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इन लोगों के गोटों के हमारे जो मैप्स में ये मुख्तलिफ चीजें ये एड्रेस हो, थोड़ा सा ये इशू बहुत जरूरी है। मैं दोबारा चेयरमैन साहब आपका बेहद मशकूर हूँ। कोस्टल बेल्ट शहीद बीबी का ख्वाब था, मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बीबी शहीद के हर ख्वाब को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर जियाले के उम्मीदों पे पूरा उतरेंगे। पाकिस्तान, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच सर। एंड नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर सईद गनी साहब टू प्लीज कम ऑन स्टेज एंड से अ फ्यू वर्ड्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायती काबिल एहतराम चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, चीफ मिनिस्टर सिंध सईद मुराद अली शाह साहब, सूबाई गुजरा पार्टी के अहदेदारान, दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। चेयरमैन साहब, मैं हमेशा इस बात का बरमला इजहार करता हूँ, ये अलग बात है कि हमारे कुछ मुखालिफिन इस बात को तस्लीम बड़ी मुश्किल से करते हैं कि कराची पे आपकी जो तवज्जो है और जितना आप तमाम अपनी कैबिनेट के मेंबर्स को या चीफ मिनिस्टर साहब को पुश करते हैं, जितना इनकरेज करते हैं कि कराची के लोगों के मसाइल हल करें, वो शायद उसका अंदाज़ा मैं यकीन से कह सकता हूँ कि शायद बहुत सारे लोगों को नहीं होगा इस पर। और ये इस बात का सबूत है कि कराची के जितने तरक्याती मनसूबे हैं, हालांकि पूरे सूबे में बहुत बड़े बड़े मनसूबे सिंध हुकूमत कर रही है, लेकिन कराची के मनसूबों को हमने जब भी आपसे रिक्वेस्ट की है कि आप आएँ उसका अफ्तिताह करें, आपने अपने बहुत मसरूफ शेड्यूल में से हमेशा वक्त निकाला है और कराची के मंसूबों का आगाज और इफ्तिताह आपने किया है। ये इस बात का सबूत है कि कराची पर आपकी तवज्जो कितनी ज्यादा है। पीपल्स पार्टी के मुतालिक बदकिस्मती से ये तासुर हमेशा दिया जाता है कि हम शायद शहरों पर तवज्जो नहीं देते, शहरी इलाकों पर तवज्जो नहीं देते, लेकिन ये बात साबित करती है कि पीपल्स पार्टी ना सिर्फ ये कि दही इलाकों में गरीब लोगों की बस्तियों में, बल्कि वो शहरी इलाके जो रवायती तौर पर पीपल्स पार्टी के वोटर्स नहीं रहे हैं, इस इलाके में जहां हम आज बैठे हैं, ये कोरंगी का जो डिस्ट्रिक्ट है जहां आगे जाके मलीर इसमें मिल जाता है सर, कोरंगी डिस्ट्रिक्ट से हमारा कोई यूसी का चेयरमैन और वाइस चेयरमैन भी नहीं है, लेकिन इस कोरंगी डिस्ट्रिक्ट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पिछले कुछ बरसों में जो काम किए हैं वो इस बात को साबित करते हैं कि वोट कोई हमें दे या ना दे, आपने शहर के और लोगों के मसाइल को हल करने में हमेशा तरजीह दी है। और कोरंगी डिस्ट्रिक्ट में बहुत बड़ी बड़ी सड़कें हमने बनाई, यहाँ ब्रिजेस हमने बनाए, ये आज हम बैठे हैं जिस जगह पर, ये मंसूबा हमने शुरू किया। इसके अलावा चेयरमैन साहब आपकी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में भी मंसूबे शुरू होने जा रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट मलीर में हो रहे हैं, साउथ में है, ईस्ट में बहुत बड़े बड़े मंसूबे हुए हैं, हालांकि ईस्ट में भी हमारी तादाद जो है वो मुंतखब नुमाइंदों की बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन आपने हमेशा ये कहा है कि लोग हमें वोट देते हैं नहीं देते हैं, लेकिन अगर लोगों के मसाइल हैं तो सिंध हुकूमत का और पीपल्स पार्टी का ये फर्ज बनता है कि हम उन मसाइल को हल करें। और आइंदा भी जो प्लान्स आपने दिए हुए हैं, जो मंसूबे आपने दिए हुए शहर के लिए, उस पर चीफ मिनिस्टर साहब की सरबराही में, उनकी लीडरशिप में, इंशाल्लाह ताला आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक हम कोशिश करेंगे कि कराची के लोगों को भी सर्व करें। सर, मैं समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में दावे लोग बहुत करते होंगे, लेकिन हेल्थ सेक्टर में सिंध हुकूमत ने बहुत काम किया है, इसको बहुत मानते हैं, लेकिन उस हेल्थ सेक्टर के जो बड़े काम हैं वो भी कराची में ही हैं। आप NICVT ले लें, SIUT ले लें, NICH ले लें, और बड़े बड़े मंसूबे ले लें जहां लोगों को मुफ्त बैन अल-अक्वामी दर्जे की हेल्थ की फैसिलिटीज अगर मिल रही हैं तो वो कराची में मिल रही हैं। इसके साथ साथ एजुकेशन में हमने बहुत काम किया है, कराची के लोगों के जो पानी का मसला है उसको हल करने में आपकी हिदायत पर बहुत ज्यादा हम काम कर रहे हैं। कराची में जो सीवेज का प्रॉब्लम है, जो ट्रीटमेंट पानी नहीं होता, ट्रीट नहीं होता और समुद्र में वैसे चला जाता है, उसको ठीक करने के बड़े बड़े मंसूबे हैं जो आपकी हिदायत पर शुरू किए हैं। और सर, मैं समझता हूं कि ये भी मुझे एजाज हासिल होगा कि आपकी हिदायत पर लेबर डिपार्टमेंट ने जो बेनजीर मजदूर कार्ड का
इजरा शुरू करने का फैसला किया, वो कार्ड मजदूर को देने का फैसला शुरू किया। इंशाल्लाह ताला आपसे गुजारिश करेंगे कि इसी महीने में, जनवरी के महीने में, वो बेनजीर मजदूर कार्ड भी आपके थ्रू हम पहला कार्ड जो है वो सुबह सिंध के मजदूरों को देना शुरू करें। और ये कितना बड़ा काम है जो शायद पाकिस्तान की किसी सूबाई हुकूमत ने नहीं किया। ये एजाज भी पीपल्स पार्टी को और आपकी क़यादत में सूबाई सिंध की हुकूमत को हासिल होगा कि हम बेनजीर मजदूर कार्डियां देना शुरू करेंगे। और जब ये कार्ड होगा तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि बाकी तमाम सूबाई हुकूमतें इसको फॉलो करेंगी और वो हमारे इस कार्ड की कॉपी करेंगी। और वो अच्छी बात है, इसलिए कि ये मजदूरों को इससे सहूलत मिलेगी, उनके बच्चों को, उनकी फैमिलीज को तालीम मिलेगी, सेहत मिलेगी, तो ये एक अच्छी चीज होगी जिसको बाकी सूबाई हुकूमतें भी फॉलो करेंगी। मैं चेयरमैन साहब का बहुत मशकूर हूँ, चीफ मिनिस्टर साहब का मशकूर हूँ कि उन्होंने हमेशा कराची के मुतल्लिक हमारी जो राय होती है, जो मशवरा देते हैं, जो कराची की बेहतरी के लिए होता है, शहरियों की बेहतरी के लिए होता है, उस पर बड़ी हमें सपोर्ट करते हैं और कोशिश करते हैं कि वो काम हम करें। बावजूद उस हकीकत के वफाकी हुकूमत की नालायकियों की वजह से, नाअहलियों की वजह से, जब सूबा सिंध को NFC का जो जायज शेयर हमें मिलना है वो नहीं मिल रहा, हमारे पास रिसोर्सेज की कमी होती है, लेकिन तमाम रुकावटों और मुश्किल के बावजूद भी सिंध हुकूमत अपने शहरियों को, अपने लोगों को सर्व करने में शायद तमाम सूबों से बहुत बहुत आगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। थैंक यू सईद हनी साहब। लेडीज एंड जेंटलमैन, अ डिपार्टमेंट दैट हैज प्लेड अ पिवोटल रोल इन द सक्सेस ऑफ दिस प्रोजेक्ट इज द लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट। आई वुड नाउ लाइक टू रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर लोकल गवर्नमेंट सईद नासिर हुसैन शाह टू प्लीज कम ऑन स्टेज एंड से अ फ्यू वर्ड्स। The local government has helped through human resource, technical and administrative support. Sir, thank you very much for being here. Jai Bhutto. Jai Benazir. Jai Bilawal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Qabli izzat wa ehtiram चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, काबिल एहतराम सैयद मुराद अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर सिंध, काबिल एहतराम मिनिस्टर साहिबान, MNAs, MPAs, सीनियर ताज हैदर साहब, वकार मेहदी साहब, प्रेसिडेंट कोरंगी जावेद शेख साहब, ऑफिस बियरर्स, वर्कर्स, सिविल सोसाइटी से खासतौर पर मोहम्मद अली शाह फिशर फोकमैन के यहाँ पे तशरीफ लाए अपनी पूरी टीम के साथ आपकी खुसूसी दावत पे, और मीडिया के दोस्त हमारे चेयरमैन PND वसीम साहब, दीगर अफसरान और हाजरीन महफिल, अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। मोहतरम चेयरमैन साहब, आप के विजन को आगे बढ़ाते हुए चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब और उनकी पूरी टीम पूरे सूबे में जो तरक्याती कामों का एक जाल बिछा रहे हैं, बिछाया हुआ है और गामजन है उस तरक्की के सफर पर, उसी की आज ये एक और कड़ी जो हालिया ही दिनों में आपने कुछ अर्सा पहले भी यहाँ पे इफ्तिताह किए कुछ प्रोजेक्ट्स के, और खास तौर पर ये जो कराची नेबरहुड इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट है जो PND और वर्ल्ड बैंक के इश्तराक से, तो इसमें एक सदर में था जिसका आपने इफ्तिताह किया, जिससे वहां के हजारों लोग मुस्तफीद होते हैं। फिर आज ये जो कोरंगी में है फिशरमैन के नाम से जिसको मंसूब किया गया, और फिर एक और मलीर में है जो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे इसी माह या फेब में हमें टाइम दें, जो सऊदाबाद चोरंगी से थदो नाला, वहां भी इसी तरह को मजीद बेहतर बनाया गया है, खूबसूरत किया गया है, ताकि वहां के जो लोग हैं खासतौर पर हमारे MNAs, MPAs जो हमेशा कोशा रहते हैं अपने लोगों की तरक्की के लिए, तो वहां पे ये सारा सिलसिला शुरू किया जा सके। और पूरे सूबे में इसी तरह के प्लान हैं हमारे, और आपके अहकामात पर चीफ मिनिस्टर साहब ने, और बावजूद इसके
कि हमें वफाकी हुकूमत से कोई सपोर्ट नहीं मिलती, और वैसे तो ये कहा जा सकता है कि खाली हाथों से, सिंधी में हम बोलते हैं सखड़ नथन सा, तो जिस तरह चीफ मिनिस्टर साहब अरेंजमेंट कर रहे हैं फंड्स के, और फिर हमारा जो पीपीपी यूनिट है प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप वाला, और फिर हमारे चेयरमैन पीएनडी मुख्तलिफ डोनर्स को, डोनर्स भी वहां पे आते हैं, वहां पे वो सरमायाकारी करते हैं जहां पे वो समझते हैं कि यहां पे पोटेंशियल है और यहां पे ट्रांसपेरेंसी है और सही उनके जो फंड्स हैं उनको यूटिलाइज किया जा रहा है। आप जैसे मलीर में आपने देखा कि हमने वहां पे 18 से 20 अरब रुपए का जो फर्क हुआ जब वो ट्रांसपेरेंट तरीके से उसको दिया गया फॉर्म्स को, और वो भी जिसमें बहुत बड़ी बड़ी फॉर्म्स ने हिस्सा लिया। बल्कि मुर्जा वहाब यहाँ पे बैठे हैं, एक और उन्होंने वहां पे मजीद जो सेविंग की वो 6 अरब रुपए की है, जो सिर्फ मट्टी को एक इश्यू था कि वहां से जो मट्टी उठाई जाएगी तो फिर उसका बहुत बड़ा पैसा, लेकिन उन्होंने जिस तरह लॉ डिपार्टमेंट से उसमें सपोर्ट की इस पूरे इदारों को, तो उससे भी एक बड़ा फायदा हुआ। सर ये सब खेल में है कि इब्राहिम हैदरी गोट कराची के कदीम दही इलाकों में से एक है। ये इलाका साहिल से करीब माहीगीरों के लिए मशहूर है, मगर बहुत तरक्याती काम हुए हैं लेकिन अब भी मजीद होने हैं। जिस तरह आपने हुक्म दिया है, जो आपने अभी विजिट किया, एक हद तक तो रोड और दीगर चीजें बनी हैं, लेकिन जो आबादी है, जिस तरह वहां के एमपी एमएनएज ने सजेशंस दी हुई हैं, तो अब वहां पे अंदरूनी गलियां रोड इलाका इसको अपलिफ्ट किया जाएगा ताकि लोगों को मजीद वहां पे फायदा हो। हेल्थ और एजुकेशन के भी प्रोजेक्ट वहां पे दिए गए। महमूद आलम जामोट साहब ने इब्राहिम हैदरी से लट बस्ती तक कोस्टल हाईवे की बात की, लेकिन आपके विजन के मुताबिक सीएम साहब ने पूरे कोस्टल बेल्ट के लिए रोड का हम एक प्रोग्राम बना रहे हैं जो पीपीपी नोड में आएगा, ताकि यहाँ के लोग मुस्तफीद हों और यहाँ पे तरक्की का सफर सामने आए। फिशरमैन फोकमैन वालों की तरफ से मोहम्मद अली शाह साहब और उनकी तरफ से भी काफी तजावीज हैं, उन पर भी अमल किया जाएगा। और आप ही के हुक्म पर ये जो माहीगीरों को बेदखल किया जा रहा था आईलैंड से, दीगर जगहों से, वो भी आपके हुक्म पर चीफ मिनिस्टर सिंह, पूरी कैबिनेट और हम सब ने उस पर अब स्टैंड लिया है, और इनके जो तहफ़ुज़ात हैं और इनके जो हक हैं उनको मुकदम रखा जाएगा, ताकि ये वहां के असल जो मालकान हैं उनका भी शेयर हो और उनकी तरक्की हो। और इसकी जिंदा मिसाल आपने ये दी है, जो जिस तरह थरकोल में हमने वहां के मुकामी लोगों को आपके हुक्म पर सपोर्ट किया, हेल्थ में, एजुकेशन में उनके घर बना के दिए, फिर आपने कहा कि जो उसमें मुनाफा हो उसमें भी उनका शेयर हो। तो अगर कभी कोई स्कीम कहीं शुरू होगी भी तो सिंध गवर्नमेंट उसको ऑन करेगी और ये ऑन बोर्ड रहेंगे जो असल वहां के मालिक हैं, ताकि वहां पे बेहतरी लाई जा सके। और ये सारी चीजें जब बनती हैं फिर बाद में इनको संभालना भी पड़ता है। बहुत सारी जगहों पर ये हुआ है कि चीजें बनी लेकिन बाद में उनको सही तरीके से नहीं किया गया देखभाल। लेकिन मैं एज अ लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर आपको अश्योर करता हूं सर कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो डिपार्टमेंट हैं, केएमसी के एडमिनिस्ट्रेटर साहब भी यहां बैठे हैं, डीएमसी के एडमिनिस्ट्रेटर साहिबान भी बैठे हैं, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट वाले भी, कि इसका मुकम्मल देखभाल करें। और ये अब इनकी जिम्मेदारी है। डिप्टी कमिश्नर भी हैं जो हर डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक रखते हैं, कि वो भी ऑन बोर्ड हों ताकि ये बेहतर रहे और जिस तरह आज है इसी तरह रहे, और बल्कि मजीद इसमें बेहतरी आए और सफाई का भी जो है खास ख्याल रखा जाए। सर ये जो नया आज है, ये सर फिशरमैन चौरंगी से इब्राहिम हैदरी तक तामीर की गई ये सड़क तरक्की की एक मिसाल भी है, जहां साहिली और शहरी आबादियों के दोनों को तरक्की के यकसां मौके फराहम किए जाएंगे सर। और जिस तरह पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी
की हुकूमत अवाम की खिदमत के लिए हमेशा कोशा रहती है। अवाम खास तौर पर महरूम और पसमांदा जो इलाके हैं वहां पर बहुत ज्यादा तरक्की का काम किया जा रहा है, जिस तरह आपने वादा किया हुआ है कि वहां पे बेहतरी आएगी उसी पर अमली जामा पहनाया जा रहा है सर। और ये जो जदीद डिजाइन पर मुश्तमल दो तरफा सड़क है जिसमें फुटपाथ की तामीर भी शामिल है, ये सड़क इब्राहिम हैदरी तक रसाई को मुमकिन बनाती है। और फिशरमैन चौरंगी, इसका जब विजिट पे आए चीफ मिनिस्टर साहब, सर जब काम हो रहा था तो इस चौरंगी का नाम कुछ और रखा गया था, लेकिन सीएम साहब ने फिर खुसूसी अहकाम दिए कि जब ये है ही फिशरमैन के नाम से तो इसका यही नाम रखा जाए। तो मोहम्मद अली शाह साहब और आपके सारे दोस्त बैठे हैं, ये सीएम साहब ने स्पेशली नाम चेंज किया। आप लोग जो यहाँ के लोग हैं देखा होगा कि पहले कुछ और नाम लिखा हुआ था, तो ये उस दिन आकर चेंज हुआ क्योंकि हम समझते हैं कि आपका सबका इसमें अमल दखल है। और सर यहाँ पे मुसाफिरों के लिए एक बेहतर अच्छा बस स्टॉप भी बनाया गया है ताकि जो लोग जहां भी जाएं उनको ये सहूलत हो, और फिर इसकी सर देखभाल भी होगी। बहुत सारी बातें हैं सर, लेकिन अब सीएम साहब ने भी बोलना है, फिर आपका भी टाइम है सर, और मीडिया वाले मुझे इशारे कर रहे हैं कि अब आप बस करें, तो मैं अपनी जगह लेता हूं। आप सबका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। Thank you, Nasir Saab. And now I would like everybody's attention to get onto the screen. Ladies and gentlemen, as you know, the World Bank has funded this project, and the country director of the World Bank was supposed to come here. But because of COVID restrictions, he was unable to join us. The protocols don't allow for that. However, he said he's here in spirit, and he has recorded a very personal message which we are going to play for you. So please take a look at the screen. Assalamu alaikum, bismillah ar-rahman ar-rahim. Chairman Bilawal Bhutto Zardari, Chief Minister Murad Ali Shah, Ministers, Chairman Wasim, ladies and gentlemen, thank you very much for inviting me to join, even virtually, the inauguration today. I would like to congratulate all present here on the ceremony of the recently completed rehabilitation and construction of the Karanji Road. This is the culmination of more than 4 years of hard work by the Chief Minister and his team, Chairman Wasim and his team, the Project Implementation Unit and the World Bank, to transform Karachi into an even more competitive and livable megacity. The World Bank, as you know, is providing more than $700 million to support interventions in the city on urban development, urban management, water and sanitation, infrastructure and reform, as well as mobility, especially for women. After the inauguration of the People's Square project in August, I am very pleased to see the second project of revitalized spaces here in Karanji being inaugurated today. Upgraded access roads to the village will be critical for both sellers and producers. I am pleased to hear that the KNIP project is also preparing designs for phase two investments in Sadar, Malin and Karanji, and hopefully this will be implemented on a fast track basis. I look forward to visiting today's site in person very soon, inshallah. Thank you very much, and assalamu alaikum. That was Mr. Naji Bin Hussein, Country Director of World Bank. Thank you, sir. I'm sure you're listening and you will see a video of this. Ladies and gentlemen, it was the unwavering support of one man that allowed for this project to become a success. I will not waste a lot of time in praising him. I have personally worked for his team, and I know what he's capable of achieving. Ladies and gentlemen, without further ado, let us welcome the Chief Minister of Sindh, Honorable Murad Ali Shah Saab, to come on stage and say a few words. I guess I can take this off here. Yeah.
बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो सरदारी साहब, प्रोविंशियल मिनिस्टर्स, कौमी असम्बली के मेम्बरान, सूबाई असम्बली के मेम्बरान, यहाँ कम्युनिटी से आए हुए लोग, फिश फोक सोसाइटी के मोहम्मद अली शाह साहब, ताज हैदर साहब, वसीम चेयरमैन पीएनडी, और online I've been told that Mr. Naji is online and watching this. Naji, assalamu alaikum. I'm sure Melinda would be with him, so greetings to you all. I wish you could have been here, but with COVID and all, we've had to take certain precautions. Chairman sahab, main bahut shukr guzar hu ke COVID ke bawajood aapne aaj meharbani ki aur yahan pe is project ki इनॉग्रेशन के लिए आपने अपने कीमती वक्त से टाइम निकाला। ये एक हिस्ट्री, 14 अगस्त पाकिस्तान का जन्मदिन, उस दिन आपने पीपल स्क्वायर का इफ्तिताह किया। 24 अगस्त द ईव ऑफ बर्थडे ऑफ कायदे आजम मोहम्मद अली जिना, फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, आपने मलीर एक्सप्रेसवे की ग्राउंड ब्रेकिंग की, और आज 5 जनवरी शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का 93rd यौम पैदाइश, उस दिन आपने आके शहीद जिन लोगों के लिए, जिन्होंने अपनी जिंदगी वक्फ की उन गरीबों के लिए, यहाँ पे माहीगरों के लिए आपने टाइम निकाला है और ये प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करने आए हैं। मैं प्रोजेक्ट की डिटेल्स काफी लोग बता चुके हैं और टाइम भी कम है, मैं नहीं ज्यादा टाइम लूंगा। ये कराची नेबरहुड इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट हमने कंसीव किया था वर्ल्ड बैंक के साथ, कि कराची के डिफरेंट मोहल्ले, उनमें उनके लिए, लोगों के लिए लिविंग स्पेस पैदा करें। वो एक कहावत है कि जो मुर्दा कौमें हैं, मैं ये पता नहीं है भी कि नहीं, लेकिन मैं आपको बताऊं, मुर्दा कौमें उनके लोग आके आजकल शॉपिंग मॉल्स में मिलते हैं, और जो जिंदा कौम है उनके लिए ये पब्लिक स्पेसेस होनी चाहिए ताकि बाहर निकलें, खुली हवा खाएं। और ये प्रोजेक्ट जो, जिसमें ये राउंड अबाउट है तकरीबन 65,000 स्क्वायर फुट की एरिया, उसके साथ साथ ये पूरा इलाका, ये तकरीबन 3-3.5 किलोमीटर का जो रोड है, उसका मेजर पोर्शन जो ड्यूल कैरेज हुए, उसके बीच का मीडियन, उन सबको ऐसे डेवलप किया गया है कि लोगों के लिए एक लिविंग स्पेस पैदा हो, वो बाहर निकल सके। इसमें सर एक जो खास बात ये भी है, आपने शुरू में राउंड लगाया था पूरे इस प्रोजेक्ट एरिया का, पूरा तो नहीं लगाया, आगे भी था, राइट साइड में भी रोड हमने और बनाया, लेकिन हम उधर से वापस आए। यहाँ पे तकरीबन 12,500 स्क्वायर फुट पे, जो आपने एक देखा था आर्ट वर्क बना हुआ है, वो सबका सब लोकल आर्टिस्ट जो है उनको हमने इनकरेज किया, और उन्होंने ये आर्ट वर्क, जिसमें आपने खूबसूरत एक्वेरियम टाइप के सीन है, मछलियां हैं, जो लोकल चीजें, वो बनाई। तो कोशिश पूरी की कि लोकल्स को उसमें हम साथ मिलाएं। ये दूसरा प्रोजेक्ट है हमारा केनप का, पहला पीपल स्क्वायर जिसपे था ये आज दूसरा, और तीसरा भी इंशाल्लाह ताला वो कम्प्लीशन पे है, और आपको एक बार फिर हम जहमत देंगे। वो सऊदाबाद टू थर्डो नाला मलीर के एरिया में ये तीसरा हमारा प्रोजेक्ट है, जो कि बिल्कुल कम्प्लीशन पे है इंशाल्लाह इस महीने के आखिर में या फरवरी में। हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप आए और उसका इफ्तिताह करें। सर, ये हमारे फर्स्ट फेज जो केनप में, उसमें ये तीन प्रोजेक्ट्स हैं। इसका एक फेज टू है जिसकी प्लानिंग वगैरह कम्प्लीट हो चुकी है, आइडेंटिफाई हो चुकी है, और मैं वो आपको बताना चाहूंगा सबकी इत्तला के लिए कि कौन से नेबरहुड हमने सेलेक्ट किए हैं। इसमें वजीर मेंशन और उसकी सराउंडिंग एरिया है, हेल्थ इनक्लेव जहां पे हमारी सिविल अस्पताल, SIUT बहुत खराब हुआ हुआ है वो इलाका, उस सब को डेवलप करने के लिए, उस नेबरहुड को उभारने के लिए वो है। सिंध सेक्रेटेरिएट कोर्ट रोड का इलाका है, रीगल चौक
से लाइट हाउस का इलाका है जिसको हम इसी नेबरहुड, उसमें हमारा पुराना कल्चर और हेरिटेज है। लियारी में हम सबके लिए बड़ी अहमियत रखती है वो जगह, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की, सदर आसिफ अली सरदारी की शादी की तकरीब हुई थी, ककड़ी ग्राउंड, उसको भी हमने इस नेबरहुड प्रोजेक्ट में इंक्लूड किया है। बोट बेसन से शौन चौरंगी जो रोड है उसको भी हम इसमें ला रहे हैं। किसरी में एक प्लेग्राउंड है कंटोनमेंट के एरिया, मुझे कहा था कि जी कंटोनमेंट एरिया में, मैंने कहा क्यों नहीं, वहां पे हमारे लोग ही बच्चे आते हैं वो फुटबॉल वगैरह खेलते हैं, तो उस किसरी प्लेग्राउंड नेबरहुड एरिया है। हाँ, जहां हम खड़े हैं इसलिए कि आगे जाके इब्राहिम हैदरी विलेज है, इब्राहिम हैदरी और उमर कॉलोनी, उसके जो इंटरनल रोड है वो नेबरहुड इम्प्रूवमेंट भी हमारे फेज टू में शामिल है इधर ही। और मलीर के अंदर एक क्लस्टर बनाया है हमने, जिसके हम ये फेज टू के प्रोजेक्ट्स में शुमार, और ये इंशाल्लाह ताला, इसलिए कि पहले हमें जरूर प्रॉब्लम्स हुए थे इसको कंसीव करने में, एक नया कॉन्सेप्ट था कि नेबरहुड को इम्प्रूव करना, ये ऐसा कोई प्रोजेक्ट नहीं है कि नया रास्ता बना दिया, एक ऑल इन इंक्लूसिव टाइप की चीज थी, और अब हम उस डिजाइन कॉन्सेप्ट को खुद समझ चुके हैं और इंशाल्लाह ताला ये जल्दी कराएंगे। सर मैं बहुत जल्दी आपको, अब हम इस वक्त जहां हम खड़े हैं वो कुरंगी डिस्ट्रिक्ट है, ये रोड कुरंगी और मरीर डिस्ट्रिक्ट को मिलाता है। कुरंगी में नासिर शाह साहब ने भी और सईद गनी साहब ने भी जिक्र किया, सिर्फ इधर के मैं अगर प्रोजेक्ट्स गिना दूं जो हम पे बात होती है, आजकल बड़ा मैंने सुना है वो फेडरल गवर्नमेंट साथ मिलकर ना एक प्लान बनाती है, वो उनके जो मैंने पिछली बार जब मलीर एक्सप्रेस वे कहा था कि सादिक और अमीन अंडा जो है वो ऊपर बैठ के प्लान बनाते, कहते हैं ये सिंध हुकूमत बहुत काम करी, बस इसकी आप लोग जाके, और आज सुबह देख रहा था वो उनके जो चमची चुमचू है वो शुरू हो जाते हैं फिर उसके बाद बकवास करनी अपनी, मैं बकवास ही कहूंगा इसलिए कि वो सिंध के लोगों के दुश्मन है, वो सिंध के लोगों की तरक्की को देख नहीं सकते। तो उनके लिए मैं सिर्फ कुरंगी डिस्ट्रिक्ट जहां हम खड़े 3-4 किलोमीटर की रेडियस में जो काम हुआ है वो बताना चाहूंगा आपको। पिछले 3-4 साल में 12,000 रोड, 12 किलोमीटर का रोड ये कंप्लीट किया है सर आपने, उसके ऊपर से बिकॉज हमने वो रोड नहीं लिया था उधर से आए, उसी रोड के ऊपर 2 ब्रिजेस 2.5 नंबर पे और 5 नंबर पे, ये पिछले 3 साल की कारकर्दगी है सिर्फ मैं आपको बता रहा हूं। 8,000 रोड, 11.5 किलोमीटर का रोड है उसको कंप्लीट किया है। इस दफे बरसातों में काफी प्रॉब्लम्स हुए थे, 5 करोड़ रुपए की 50 मिलियन हमने स्पेशल दिए थे ताकि वो पैच वर्क हो। सर डीएमसी कुरंगी और ये सारी डीएमसी के लिए, कराची की जो तकरीबन सबके लिए मैं ये बात कह सकता हूं, यहां पे कहा जाता था पैसा कुछ पता नहीं, पिछले 2-3 महीने में, और ये मैंने आज आपसे सवेरे भी कहा था, मैं सारे एडमिनिस्ट्रेटर्स जो हैं उनको कहता हूं कि जो पिछले 2-3 महीनों में आपने इम्प्रूवमेंट्स के छोटे छोटे काम किए ना, कहीं रोडों के आपने बनवाई हैं, कुछ पार्क्स को रिहेबिलिटेट किया है, कुछ राउंड अबाउट को रिहेबिलिटेट किया, अपने जो पैसे बचा के उसकी टोटल डिटेल हम एक पूरा पोर्टफोलियो बनाएंगे ताकि लोगों को पता चले कि ये पहले पैसे कहां खाया जाता था। यही परेशानी है जिस वजह से वो पूरी के पूरी मीटिंग्स करते हैं जिसमें गरीबों के लिए नहीं कहते बात कि जी हमने ये स्कीम करनी है, गरीबों को कैसे महंगाई का जो तूफान बर्पा किया उससे कैसे निजात दिलानी है, वो प्लानिंग अपनी मीटिंग जब करके बैठते कि सिर्फ हुकूमत की बुराई कैसे की जाए, ये मीडिया में भी रिपोर्ट करते हैं। उसके बाद इतने क्या मैं लफ्ज कहूं, लोग दुनिया जहान उनको कह रही है, मीडिया में भी कहते हैं कि जी हमारा आज का मकसद मिलने का है कि सिंध हुकूमत की बुराई करें, और फिर जैसे मैंने कहा कि वो शुरू हो जाते हैं मीडिया वाले भी हमारे दोस्त, उनको तो चाहिए इस टाइप की चीज, मैं कहता हूं वो भी जोर शोर से बस फिर करते हैं। अगर पीपल्स पार्टी की पिछली गवर्नमेंट में अगर पेट्रोल की कीमत 1 रुपए बढ़ती है तो कहते हैं कि जी नए साल में महंगाई का तूफान बर्पा हो गया, और इधर अगर 4 रुपए कीमत बढ़ती कहते 10 रुपए से घटा के अंडे ने 4 रुपए कर दिए, मतलब ये बताएं तो सही में कि ये क्या है, ये इस तरीके से। लेकिन चले ठीक है,
आपके आप लोग सर आंखों पे हमारे दोस्त हैं और अच्छी बातें ही बताते हैं। मैंने कल रात को अच्छी खबरें भी देखी थी इसी अगेन वो सोशल मीडिया पे भी हमारे अपने जर्नलिस्ट उनको टीवी चैनल्स अच्छी खबरें बताने का कम मौका देते हैं। सर मैं इसी हवाले से रफीला बैठे हैं, जब मैं पिछली बार आया था मलीर एक्सप्रेस चेयरमैन साहब के साथ नहीं, उससे पहले आपने जिक्र किया था, मैं आज कल रात को आज सुबह वो फाइल आउट हो गई है मेहरान हाईवे वाली पैसे मंजूर करके इन लोगों ने, मैंने एक बार हमने उसको कहा था अगले साल करेंगे लेकिन इसी साल वो पैसे उसके 25% मंजूर करके दे दिए ताकि इसी साल बनाई जाए और ये मैं डायरेक्ट करूंगा कि दिसंबर तक उसको हम 25% इस साल करेंगे बाकी पैसे अगले साल रखेंगे, दिसंबर तक हम मेहरान हाईवे को कंप्लीट करें। बाकी बात हुई थी रिगार्डिंग कोस्टल हाईवे, महमूद आलम जामुन साहब ने की थी ये करें, ये पूरा इलाका जब मैं इधर आया ना चेयरमैन साहब ने देखा और कहा कि क्रीक आपने कहा था समंदर तक पहुंचे कहाँ है, तो आपको पता है कि आ रहा था और बिल्कुल सही बात कही थी, जो हमारा पूरा समंदर में स्वेज जा रहा है जिसकी वजह से हमारा पूरा कोस्ट खराब हुआ है, उसको बेहतर करने के लिए हम जो है कम रहे और ये कोस्टल हाईवे का मैं नजर में रखूंगा जल्द से जल्द, ये इधर इब्राहिम हैदरी से लेके लठ बस्ती तक इंशाल्लाह ताला आपको ये भी हम चेयरमैन साहब की हिदायत से मंजूरी से हम जल्द बना के देंगे। सर इधर ही आज हम कुरंगी में खड़े इसलिए इसी बात कर रहा हूँ, एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है हमने काफी अरसे से शुरू किया है पर डिले हो गया है और उधर भी वर्ल्ड बैंक के लोग हमारे साथ हैं, जो येलो लाइन का प्रोजेक्ट है वो भी कुरंगी पूरा कनेक्ट करता है, कुरंगी रोड पूरा ले जाएगा उसको जाके कायदे आजम की मजार तक मिलाएगा इंशाल्लाह ताला, वो हमें उसकी फंडिंग अप्रूव हो गई है उस पर हम तेजी से काम करेंगे, कोशिश ये होगी कि उसको जल्द से जल्द बनाए। तो मैं सिर्फ फोकस किया है इस मलीर और कुरंगी के प्रोजेक्ट्स पे आज, अगर मैं बाकी बताना शुरू करूं, कुछ दिनों पहले कहीं हाजिर हुआ था तो मुझे कहा गया कि कुछ दोस्त मेरे साथ थे इधर नासिर शाह साहब शहीद बैठे वो साथ थे, कहा गया कि जी शारह फैसल में बहुत खड्डे हैं, मैं क्या पता नहीं कौन से शारह फैसल पे गए ये लोग, तो मैंने कहा 3 साल पहले हमने उसको बनाया है और मैं ये नहीं कहूंगा कि बड़ा वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड का बना हुआ है लेकिन किसी भी शहर की शारह पूरे पाकिस्तान में उस जैसा हमने शारह फैसल को एक शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने 70s में उसको चौड़ा किया था और अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हुकूमत ने उसको 4 लेन का किया है, तो वो खड्डे पता नहीं कहाँ हैं वो समझ नहीं आई वो हाँ ये भी बात की गई कि आपने ये बनाए कैसे, ये तो चार दोनों तरफ कब्जे, मैंने कहा जी हमें नेवी और एयरफोर्स से जमीन खरीदनी पड़ी, अपनी नेवी जमीन वापस अक्वायर करके उनको ऑल्टरनेट लैंड देनी पड़ी, ये साहब ये काम भी किया है हमने, तो खैर ये अनफॉर्चुनेटली मुझे घूर के देख रहे हैं चेयरमैन साहब इस बात पे, लेकिन इस शहर के लिए हमें बहुत कुछ करना, भी हम जो नानों का प्रोग्राम कर रहे हैं उसमें भी इंशाल्लाह ताला हमने कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट की पैसे हैं, सुप्रीम कोर्ट के पास हमारे पैसे हैं सिंध के लोगों के, उसको कहा है कि जी 60% हम कराची में खर्च करेंगे, 40% रूरल सिंध में, और पहली प्रायोरिटी मलीर को उसमें होगी, ये हमने लिख के दिया है उसमें और ये अभी बात की जिससे हम ये नालों का वगैरह का काम भी करेंगे, तो इंशाल्लाह ताला चेयरमैन साहब आपके से जो इसलिए कि और किसी से उम्मीद भी नहीं है, मैं ये आपको बताऊं चाहे जो कुछ भी कर लें, इधर बातें तो बहुत होती हैं, जो लोग जिनका जो कराची का वारिस अपने आप को समझते हैं उन्होंने जो कराची का हाल किया और ये कई जगह बताया गया है, सारी इल्जाम तो हम पे आता है, मुझे कहा जाता है कि इंक्रोचमेंट्स हटाओ, इंक्रोचमेंट्स हटाना सूबाई हुकूमत का काम नहीं है, लोकल गवर्नमेंट्स डीएमसीज और केएमसी का काम है, कराते भी वो हैं और फिर जब हटाने के वक्त आता है तो कहते जी सिंध हुकूमत ने कोई पावर नहीं देती, तो किसने पावर लिए थे आपके, आपको पास पावर जो थे आपने उनको मिसयूज किया और इंक्रोचमेंट्स क्रिएट की, तो इंशाल्लाह ताला सर आपकी हुकूमत आपकी सरबराही में पूरी कोशिश करेगी कि सिंध के अवाम की उम्मीदों पे पूरे उतरें।
और इंशाल्लाह ताला हम ये प्रोजेक्ट्स, इसके अलावा और प्रोजेक्ट्स में यू नो बिफोर आई एंड एंड थैंक द अदर्स आई वुड लाइक टू थैंक द वर्ल्ड बैंक मिस्टर नाजी द कंट्री डायरेक्टर मिस मिलिंडा एंड एस्पेशली लाइक टू थैंक द फॉर्मर कंट्री डायरेक्टर हु अगेन is in Washington DC but looking after this region, so I need to thank him so that he knows that we remember him, Mr. Elango, for really taking interest in these projects of public welfare in the province of Sindh. And I hope this partnership between the government of Sindh and the World Bank will flourish even further. Sir, बाकी प्रोजेक्ट्स में जिक्र कर दिया लोगों ने, इसलिए मैं नहीं करूंगा। जो हमारे वाटर एंड सर्वेज के प्रोजेक्ट्स हैं मैंने पिछले दिन भी किए थे, यहाँ जो हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में स्कीम्स कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, मैंने कुछ दिनों पहले जब चेयरमैन साहब आए थे तो मैंने 5 महीने का आपको हिसाब किताब दिया था, अब 6 महीने पूरे हो गए ना साल के। सिंध हुकूमत ने अपने सिंध रेवेन्यू बोर्ड के तहत पिछले साल से 16% ज्यादा ग्रो की अपनी, और फेडरल गवर्नमेंट ने 5% से कम, 4.9 समथिंग बनती है, कम की, और उसी वजह से अब तक 63 अरब रुपए जो हमें वादा किया गया था उससे कम मिले, 63 अरब रुपए। इसीलिए हमें वो और एवेन्यूज देखने पड़ रहे हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तरफ जा रहे हैं हम दोनों एजेंसी, ये कर्जे हैं जो हमारी फ्यूचर जनरेशन को वापस करने पड़ेंगे, लेकिन इस वक्त शहर इस सूबे की अशद जरूरत है कि हम वो डेवलपमेंट की जो भी एवेन्यूज डिस्पाइट हमारी जो रिसोर्स कंस्ट्रेंट है उसके साथ कर सके। एक बार फिर चेयरमैन साहब आपका और जो सारे दोस्त इधर आए हैं इस इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट की इनॉग्रेशन के लिए, उन सबका शुक्रगुजार हूं कि आप लोगों ने तकलीफ की। एक रिक्वेस्ट सबसे करूंगा, इसलिए मैं अभी भी सामने देख रहा हूं, थैंक यू, उन्होंने मेरी बात सुन ली, शायद मास्क पहन लिया, इमीडिएटली मास्क पहन के रखा करें, इसमें कोई बुराई नहीं है, कोई शर्म की बात नहीं है मास्क पहने रखना। अगर आप मास्क पहने रखेंगे ये कोविड जो है इससे प्रिकॉशन से ही, हम भी, मैं बता रहा हूँ मुझे भी हो गया, तो जैसे ही आप अपने गार्ड थोड़े लोअर करते हैं, ये चेयरमैन साहब को भी कोविड हो गया था, मुझे भी कोविड हो गया था, तो मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस बीमारी से बचने के लिए जो भी एहतियात करनी है उस पर अमल करें और मास्क जरूर पहने। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, खासतौर पर चेयरमैन साहब आपका। मेरे ख्याल है अजान के लिए मैं खत्म भी करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया जी। Ladies and gentlemen, it's time to take a prayer break, please. Yes.
gentlemen, when we speak about leadership, the most important ingredient is vision. And it is the vision of the leader of Pakistan People's Party, Chairman Bilawal Bhutto Zardari, that paved the way for the government of Sindh to take KNIP on its exemplary journey. For all of us to be here, to be celebrating this moment, and to improve so many spaces in Karachi. I think all the credit goes to the leadership, to the vision of Chairman Pakistan People's Party. I said this the last time, sir, when I invited you on stage, and I say this again, that you truly believe in a more progressive and inclusive Sindh. Please put your hands together, ladies and gentlemen, for our honorable chief guest, Chairman Pakistan People's Party, Mr. Bilawal Bhutto Zardari. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Aaj hum Karachi Neighborhoods Improvement Munsoobe ka jo सेकेंड प्रोजेक्ट है इसका इफ्तिताह कर रहे हैं. पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची, जो पाकिस्तान की पूरा मईशत को चलाता है, अफसोस के साथ कि काफी जमाने से यहाँ से जो लोग मुंतखब होते हैं वो हर हकूमत का हिस्सा तो रहे हैं, मगर अपने अवाम को और अपना शहर को अपना हिस्सा नहीं दिलवा सके. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब 18वीं तरमीम और एनएफसी अवार्ड दिलवाया था तो उसका कॉन्सेप्ट यह था कि हर सूबा को अपना शहर दिया जाएगा और वो अपने अवाम का ख्याल रख सकेंगे. और अफसोस के साथ जब से ये प्रोग्रेस हुआ है, इसको अंडू करने की कोशिश भी की गई और किसी सूबा को अपना हक नहीं दिया गया है. जो सबसे ज्यादा इससे मुतासिर हुआ है वो कराची इसलिए है कि कराची एक ऐसा यूनिक शहर है जहां पूरा पाकिस्तान के अवाम आके रहते हैं, अपने रोजगार भी करते हैं, हमारे मीशत को कंट्रीब्यूट तो करते हैं, मगर यहाँ के फिर जो रिसोर्सेज है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो भी बहुत स्ट्रेन में आ जाता. जो वर्ल्ड बैंक ने $10 billion का एक फिगर दिया कि ये कराची की जरूरत है, कराची की इंफ्रास्ट्रक्चर को उस लेवल पर पहुंचाने के लिए, ताकि हम कह सके कि ये हमारे अवाम के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक हो, तो इतना पैसा की जरूरत था. जब भी इसका मुतालबा किया गया, हमारा मजाक उड़ाया गया. जब हम अपने अवाम के बारे और उनके लिए उनके नीड्स को मीट करने के लिए वर्ल्ड बैंक का स्टडी हुकूमत वक्त के सामने पेश करते थे, तो वो कहते हैं कि उनके पास भी पैसा नहीं है, तो हमें अपना हक भी नहीं देते हैं. और जो मैं समझता हूं, ना सिर्फ हमारा सूबा के लिए, इसलिए अगर कराची चलता है तो पूरा सिंध चलेगा, लेकिन अगर कराची चलेगा तो पूरा पाकिस्तान चले. जो इन्वेस्टमेंट यहां होगा, जो इन्वेस्टमेंट यहां के इंफ्रास्ट्रक्चर पे होगा, उसका भी पूरा इम्पैक्ट पूरा पाकिस्तान पे होगा. तो जहां हमें ना वो वफाकी हुकूमत की तरफ से अपना हक दिया जा रहा था, ना हमें वो वर्किंग पार्टनर्स मिल रहे थे लोकल गवर्नमेंट के निजाम में जो अपने काम करना चाह रहे थे, हम इसलिए कि हम भी खुद कराची में पैदा हुए हैं, हम कराची में जीते हैं और हम भी कराची को ओन करते हैं, हम अपने वसाइल और अपने कोशिशों से कोशिश
कर रहे थे और कर रहे हैं कि जो भी हमसे हो सके हम करें, जितना इन्वेस्टमेंट हम कर सके हम करें, ताकि हम अपना कराची के अवाम के मुश्किलात में कुछ कमी कर सके। और ये जो नेबरहुड इम्प्रूवमेंट का सिलसिला है, ये एक वर्ल्ड बैंक से लोन है जो फंडामेंटल्स हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर का, पानी का, रोड का, सूरज का, उसके लिए भी है। और साथ साथ जैसे सीएम साहब ने कहा, हमने अपना रेवेन्यू जनरेशन में हम बाकी सूबों से आगे हैं। अगर हम ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करेंगे तो हम ज्यादा अपने अवाम पे खर्च कर सकेंगे। और साथ साथ जो हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मंसूबा बंदी है, जहां हम प्राइवेट सेक्टर के साथ और एनजीओस के साथ मिलकर अपना इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं, तो ये हमारे टूल्स है जिसके थ्रू वसाइल ना होने के बावजूद हम अपने अवाम की खिदमत में लगे हुए हैं। और पीपल्स स्क्वायर के बाद आज हमने माहीगीरों के स्क्वायर का इफ्तिताह किया है, जो कराची कुरंगी से लेके इब्राहिम हैदरी तक का आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमारा सड़क है, हमारा चुरंगी है, वो तो बहुत खूबसूरत बनाया गया। वो साइडवॉक्स, वो पेवमेंट्स जो कचरा कुंडी होते थे, हमने उनको अवाम के इस्तेमाल के लायक भी बनाए हैं। यहाँ के अवाम के लिए जो मजदूरी करते हैं, जो काम करते हैं, उनके इलाकों को प्रायोरिटी दे के एक ऐसा स्पॉट बनाया गया कि जहां उनके बच्चों के लिए भी और उनके खानदानों के लिए भी एक पब्लिक स्पेस भी हो। मगर वो प्रोजेक्ट्स, वो मंसूबे जो कि बहुत इन्वेस्टमेंट की जरूरत भी होते हैं, जो कि टाइम भी लगाते हैं और आप अवाम को इतना ज्यादा नहीं दिखा सकते हैं, उतना फ्लैशी नहीं होते हैं, बट इन्हीं मंसूबे से आप शहरों को तामीर करते हैं, इन्हीं मंसूबे से आप नेबरहुड्स बनाते हैं। उसमें जो आपने इस मंसूबे के तहत यहाँ का जो पूरा वाटर सप्लाई का इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको रीडू कर दिया है, ताकि हम जानते हैं कि कराची के लिए पूरा हमारे यहाँ कम पानी भी पहुंचता है, लेकिन जहां पानी पहुंच रहा है उसका सही इस्तेमाल हो, उसका चोरी ना हो, उनका पाइप्स नीचे हो, उनका ड्रिलिंग ना हो, आपने वो पूरा बंदोबस्त किया है, जिसका मैं बहुत शुक्रगुजार हूं और प्रेज करना चाहता हूं सिंध हुकूमत को। कुछ ये नजर नहीं आता, इन्होंने ये पूरा सिस्टम ये इन्हीं सड़कों और ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चर के नीचे खड़ा कर दिया है। एक इंफ्रास्ट्रक्चर है जो आपको नजर आता है और एक दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर है जो शहरों में रहने के लिए बहुत जरूरी है, जो नजर नहीं आता है, जो मैं समझता हूं हमें हाईलाइट करना चाहिए। तो एक आपका वाटर सप्लाई का जो कुरंगी से लेके इब्राहिम हैदरी तक यहाँ उसका इम्प्रूवमेंट हुआ है, दूसरा स्टॉर्म वाटर ड्रेन यहाँ का बहुत इन्वेस्टमेंट के साथ इम्प्रूव किया गया है, ताकि जब 10 साल बाद फिर से बारिश आते हैं यहाँ से वो क्राई ना हो, वो कंप्लेन्स ना हो। तो ये वो इतने फ्लैशी या इतने न्यूज के लिए या मीडिया के लिए शायद नोटवर्थी या आपके ब्रेकिंग न्यूज के खबर नहीं बनते हैं, बट जैसे वो कहते हैं कि रोम वाजंट बिल्ट इन अ डे, हमने भी आहिस्ता आहिस्ता अपना शहर को तामीर करना है। हमने कराची को एक नेबरहुड से लेके दूसरा नेबरहुड तक आहिस्ता आहिस्ता इस शहर को तामीर करना है। और मैं बहुत ही खुश हूं कि यहाँ हमारे माहीगीरों के लिए, हमारा कुरंगी से लेके इब्राहिम हैदरी के अवाम के लिए ये मंसूबा एक शुरुआत है, एक शुरुआत है जहां हम अपना कराची को स्टैंडर्ड्स पे लेकर आ सकते हैं जो पूरी दुनिया का मुकाबला कर सके, जहां हम पूरे दुनिया के लिए और पूरी दुनिया के मेगा सिटीज का मुकाबला कर सके। और मैं जानता हूं कि ये दिन रात करने वाली काम है, दिन रात की मेहनत की काम है और एक दिन की जिद्दोजहद नहीं है, एक मुसलसल एक लॉन्ग टर्म जिद्दोजहद होगा जिसका फल आपको काफी देर बाद मिलेगा। इसलिए हमें हर नेबरहुड में जाना पड़ेगा और वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर को इसी तरीके से उनका इजाफा करना पड़ेगा। और उन नेबरहुड्स में इस हद तक नहीं, फिर ऑब्वियसली जैसे हमारे नुमाइंदों ने जिक्र किया और हमारा कैबिनेट मेंबरान ने जिक्र किया, फिर उनके छोटे गलियों में, उनके कोटों तक हम जरूर पहुंचेंगे। मैं बहुत खुश हूं
कि हम ना सिर्फ जैसे सैयद गनी साहब ने कहा है वही मानेंगे नहीं, लेकिन हमने ना सिर्फ मलीर के अवाम के लिए और मलीर के लिए मेहनत किया है, काम किया है, इंशाल्लाह ताला जरूर और काम करेंगे। जैसे सीएम साहब ने ये कोस्टल हाईवे का जिक्र किया है, हमारा पूरा कोस्टल बेल्ट के लिए एक बहुत अच्छा मंसूबा होगा। लेकिन हमने जो करंगी के लिए काम किया है, जो करंगी के लिए के अवाम के लिए काम किया है, वो भी आपके सामने है। आपको पता होगा कि यहाँ का पीटीआई के भी नुमाइंदे हैं और एमक्यूएम का नुमाइंदे आज से नहीं लेकिन मेरा पैदा होने से पहले यहाँ से मुंतखब होते रहे हैं, मुंतखब क्या सिलेक्ट होते रहे हैं। आप उनसे पूछे कि इस हुकूमत का वो भी हिस्सा है और हुकूमत का वजीर आजम भी बार बार याद है कि कराची के अवाम के लिए या इसी डिस्ट्रिक्ट के लिए कुरंगी के अवाम के लिए उन्होंने किया क्या है, उन्होंने क्या एक ईंट लगाए हैं, उन्होंने जो वादा पानी का, रोजगार का, इंफ्रास्ट्रक्चर हमसे किया था क्या वो पूरा किया। या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो तंकीद का निशाना जरूर रहा है, उन्होंने क्या किया है। हमने इसी कुरंगी में जो चाइल्ड लाइफ इमरजेंसी का फैसिलिटी बनाया है, जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ हमारा चाइल्ड लाइफ के पार्टनर्स के साथ बनाए हैं, वो इस शहर के बच्चे के लिए हैं। मैं आपको दावा से कह सकता हूं कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स का इमरजेंसी केयर हम अपने बच्चों के लिए हमने ये मंसूबा दिया है। और फिर आपके सामने जो इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे, चाहे वो फ्लाईओवर्स हो या ये दो फ्लाईओवर्स हो या जिन सड़कों पे आज मैं सफर करके यहाँ पहुंचा हूँ, इंडस हॉस्पिटल जिसका आप भी सपोर्ट करते हो, वो यहाँ के अवाम के खिदमत भी करते हैं। और हम चाहते हैं कि हम मजीद काम करें और काम कर सके। यहाँ के अवाम के बहुत मुश्किलात है, बहुत मसाइल है। और जो सीएम साहब का प्लान है, जो सीएम साहब का सिंध हुकूमत का प्लान है कि सूरज के लिए जो सूरज ट्रीटमेंट प्लांट आप कायम कर रहे हैं, जो जिक्र हुआ कि हम अपना वेस्ट मैनेजमेंट के लिए जो मंसूबा बंदी बन रहा है उसका बहुत अच्छा असर होगा इंशाल्लाह ताला यहाँ के अवाम के लिए। और हम इसी नेबरहुड इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट के थ्रू इंशाल्लाह ताला कराची के हर डिस्ट्रिक्ट में पहुंचेंगे और वहाँ के अवाम के लिए जो बेसिक फंडामेंटल जरूरियात है, जो काम बहुत मेहनत से होता है, जो आपको नजर नहीं आता है, जो जमीन के नीचे आपका स्टॉर्म ड्रेन्स और वाटर सप्लाई का मंसूबे हैं, उस पर भी काम करेंगे। इसी तरह इस चुरंगी की तरह और स्ट्रीट्स की तरह आपके इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी काम होगा और पब्लिक स्पेसेस पे, पब्लिक स्पेसेस पे जहां आवाम आ सके वो अपने और अपना आवाम आ भी सके और अपना कम्युनिटीज जहां वो आपको रहते हैं वो उन स्टैंडर्ड्स पे हो जो उनका हक भी है, यहां के गरीब आवाम का हक भी है। जिस तरीके से सिंध हुकूमत ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को एक बहुत फाल मनसूबा बनाया है, चाहे वो यहाँ का चाइल्ड लाइफ का इमरजेंसी होम हो या वो थटा कराची ड्यूल कैरिज वे जो आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी तक पहुंचता है, इसी तरह इंशाल्लाह ताला हम अपनी कोशिश जारी रखेंगे और उम्मीद करते हैं कि जो ज्यादा बात करते हैं, जो ज्यादा शोर करते हैं और जो इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमत इंजॉय कर रहे हैं वो भी जरा ध्यान कराची के अवाम की तरफ देंगे ताकि हम कराची के अवाम का मसाइल हल कर सके। अनफॉर्चुनेटली जिस तरीके से उनका जो हुकूमत का तरीका है उससे कराची के अवाम का हक मारा जा रहा है। आप जो भी इशू उठाना चाहे एनएफसी अवार्ड और 18th अमेंडमेंट का जो मेरा स्पील है वो तो आप 3 साल से सुन रहे हैं और उनका असरात आपको तो पता ही पता है। लेकिन साथ साथ जो सेंसिस का इश्यू है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सबसे पहले आज नहीं लेकिन सेनेटर ताज हैदर साहब और हमारा टीम ने इस पे तो जब ये सेंसिस बना था तब हमने एतराज किया,
जिस तरीके से इसका जेरीमैंडरिंग से धांधली का सिलसिला 2018 में हमारा उस पर भी एतराज था, और जिस तरीके से अगर गलत सेंसिस होगा फिर आपके अवाम की नुमाइंदगी अगर सही नहीं होगी तो आपको मजीद कम हक दिया जाएगा, मजीद कम आपका जो शेयर है मिलेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना सिर्फ इस पे सख्त मुजहमत भी कर रहे हैं, हर फोरम पे इसको चैलेंज कर रहे हैं, मगर हमारे लोग अपने मुखालफीन के पास भी जा रहे हैं, हुकूमत के इत्तेहादियों के पास भी जा रहे हैं जिन जिन ने इस इशू को पे एतराज किया है, ताकि हम अगर उनके साथ भी मिलना मिलके काम करना पड़े तो उनके साथ भी मिलके काम करें, मगर हमारे अवाम के मसाइल हल हो। इस किस्म के बिग इश्यूज पे मैं समझता हूँ उनको हमारे साथ काम करना चाहिए, खास तौर पे जो MQM है मेरा समझ से बाहर है, उनका अपना बेस के मुताबिक अपना सियासत के मुताबिक इस हुकूमत के साथ एक दिन में मजीद रहना तो अपने अवाम के अपने वोटर के डिमांड नहीं है। पता नहीं किस मजबूरी के मुताबिक वो आज तक इस हुकूमत के साथ खड़े हैं, इसलिए कि जितने टाइम वो देते हैं हर दिन जो वो इस हुकूमत के साथ देते हैं तो उनके वोटों की वजह से ये हुकूमत कायम है, तो इनकी वोटों की वजह से हमारा सेंसिस का मसला हमारे सामने है, इनकी वोटों की वजह से हमारा शहर के अवाम का जो गैस का इश्यू है वो सब आपके सामने है, वो सूबा जो गैस को पैदा करता है वो अपने अवाम को अपना हक नहीं दिलवा सकता, इसलिए उनको अपना आईनी हक नहीं दिया जा रहा है। तो हम समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझते हैं कि हम अप्रोच करेंगे, अपील करेंगे बाकी सियासी जमातों से भी कि कराची के अवाम का आप सोचे, कराची के अवाम के साथ जो हो रहा है इस वक्त, जिस तरीके से वो तारीखी बेरोजगारी गुर्बत और महंगाई का मुकाबला कर रहे हैं, आप अपना मजबूरियों के बजाय इन अवाम की मजबूरियों के बारे में जरा सोचे, कैसे वो अपना जिंदगी गुजार रहे हैं, कैसा कितना मुश्किल हो गया है, कितना मुश्किल हो गया है कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेजे या खाने पीने की अशिया का बंदोबस्त करे या अपना बुजुर्गों के लिए अपने बुजुर्गों के लिए दवाइयों का बंदोबस्त करे। इन हालात में हम समझते हैं कि हुकूमत की जो जिम्मेदारी है वो अवाम की तकलीफ में अवाम की परेशानी में कमी लाने का, और इस वक्त जो भी कदम वफाकी हुकूमत उठाती है वो अवाम के मसाइल में इजाफा करते हैं, कमी नहीं करते। जो सबसे लेटेस्ट एक इशू खास तौर पे यहाँ के माहीगीरों के लिए लेकिन पूरा सूबा के लिए बलोचिस्तान के लिए भी जो सामने आया है वो हमारा आइलैंड्स का मसला है। ये हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना सिर्फ आज लेकिन जब भी इन आइलैंड्स पे कब्जे करने की कोशिश की गई, चाहे वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में हो या आज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन माहीगीरों को इन गरीब माहीगीरों का आवाज बन के सामने आए हैं, चाहे वो सूबाई असेंबली हो या सेनेट का फोरम हो या नेशनल असेंबली हो, इनका केस लड़ते रहे हैं। और जहां अब जो ऑर्डिनेंस नाजायज ऑर्डिनेंस इस हुकूमत ने पास किया था वो खत्म भी हो चुका है, अब वो उसी ऑर्डिनेंस को वापस भी नहीं ले आ सकते हैं, वो वैसे भी गैर कानूनी था लेकिन रिपीट करना भी गैर कानूनी है, और अब उनको अवाम के पास आना पड़ेगा, अब उनको या नेशनल असेंबली में आना पड़ेगा या आपके पास आना पड़ेगा। और मैं साफ बताना चाहता हूं कि जहां तक पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की मौकिफ है, जहां तक पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का स्टैंड है, हमारा ख्याल में ये जो आइलैंड्स है ये ना ये इनके नहीं है, ये यहाँ के मुकामी अवाम के हैं, ये यहाँ के माहीगीरों के हैं, और जब तक आप उन माहीगीरों को मुतमिन नहीं करेंगे, जब तक आप इस धरती के अवाम के रिजर्वेशंस को मीट नहीं करेंगे, मुतमिन नहीं करेंगे, तब तक हम आपको एक ईंट नहीं डालने देंगे।
और इंशाल्लाह ताला हम हमेशा इन्हीं माहीगीरों और आवाम के लिए मेहनत करते रहेंगे। हम समझते हैं कि बहुत से मुश्किलात है, एक ये इशू जो पॉलिटिकली सबके सामने है वो तो है ही है, लेकिन ये एक ऐसा कम्युनिटी है जिसकी वजह से पाकिस्तान से पहले यहाँ लोग बसते थे और रहते थे और इसको शहर बनाए, और उनका जो इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन है वो भी आपके सामने है, और अफसोस के साथ वो हर तरफ से स्क्वीज होते जा रहे हैं, चाहे वो वफाकी हुकूमत का बड़े ट्रॉलर्स के लिए और बड़े कंपनीज के लिए जो इजाजतें दी जाती है और कोई सही रेगुलेशन नहीं होता है, चाहे वो यही जो सूरज का इशू है जो इंशाल्लाह ताला जब सिंध हुकूमत अपना सूरज ट्रीटमेंट प्लांट यहाँ मुकम्मल करती है तो उससे असर होगा, मगर बाय एंड लार्ज जो मुआशी सूरत हाल है वो भी मुश्किल है, और जिस वक्त में आपने साथ देना था, जिस वक्त में आपने माहीगीर हो या जो भी आपका कम्युनिटी हो जो इस मुआशी बहरान में सफर कर रहे हैं, उनको मदद करने के बजाय हम उनके मुश्किलात में इजाफा कर रहे हैं। जो माजिद आगा साहब ने कहा कि जब वो अपना फिशिंग करने के लिए बाहर जाते हैं तो मुख्तलिफ इदारे उनको तंग करते हैं, और जहां मैं जानता हूं कि कागजी सतह पर शायद आपने इस पे कोई काम किया है, इसको आगे लेने के लिए आपने उन इदारों को इंगेज करना पड़ेगा, और उनसे ये हम अश्योरेंस चाहेंगे कि जो हमारे माहिगीर है उनको चले जितना आपने हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं आपके लिए या जो भी, लेकिन उनको तंग ना किया जाए, उनको इज्जत के साथ ट्रीट किया जाए, और जो भी इदारे होंगे जिनका जिम्मेदारी है कि वो हमारे लिए और पूरा पाकिस्तान के लिए कराची के लिए इन कोस्ट्स को तहफ़ दिलवाए, वो साथ साथ को हमारे माहिगीर को तहफ़ दिलवा दे और उनका इज्जत का ख्याल रखा जाए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि सिंध हुकूमत इन इदारे से ऑफिशियली इंगेज भी करेंगे और इंशाल्लाह ताला हमारा कम्युनिटीज के मसले हल भी करेंगे। हमने देखा किस तरीके से हमारा जो कराची नेबरहुड इम्प्रूवमेंट का ये जो माहीगीर का मनसूबा बंदी है वो हमारा कोस्ट गार्ड के लिए भी बहुत फायदेमंद है, उनका भी शादी हॉल्स है और पता नहीं क्या क्या है यहाँ, तो अगर CM साहब जरा उनसे इंगेज करें कि हमारे माहीगीर का ख्याल रखा जाए। एक बार फिर मैं खास तौर पे हुकूमत सिंध हमारे टीम को और उनके भी ब्यूरोक्रेटिक टीम को मैं शाबाश कहना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ कि कौन सा मुश्किल फाइनेंशियल रिस्ट्रेंस के बावजूद हम हर जगह पहुँच रहे हैं। हम अगस्त में सदर के इलाका में पीपल्स स्क्वायर का इफ्तिताह किया था, आज हमने माहीगीरों का स्क्वायर का इफ्तिताह किया है, और इंशाल्लाह ताला अगले महीनों में हम मलीर भी पहुंचेंगे और वहां के अवाम के लिए मंसूबा सामने लेकर आएंगे। हम दिन रात मेहनत करते हैं इसी शहर पे, हमारा पूरा का पूरा फोकस है, मीडिया तो आपको नहीं बताते, लेकिन नहीं आप नहीं बताते, हाथ में लहरा मीडिया बिल्कुल नहीं बताते, आपको याद नहीं है कि आपने कराची के लिए सिर्फ कराची को, इसलिए कराची के पूरा सिंध के अवाम लोड शेडिंग का आज से नहीं काफी देर से मुकाबला कर रहे हैं और बहुत सख्त, लेकिन उस पे सिंध हुकूमत ने, जबकि बिजली इलेक्ट्रिसिटी वफाकी मंसूबा है, वफाक का काम है कि बिजली पहुंचाए, आपने ऑब्वियसली थरकोल को सब जानते हैं, हमारा अपना थरकोल खोल से आज फैसलाबाद के इंडस्ट्रीज चल रही हैं, लेकिन आपने अपना ये नूरियाबाद में शायद कराची के बाहर 100 मेगावाट्स का इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए मंसूबा भी किया, आपने उस इलेक्ट्रिसिटी को नेशनल ग्रिड में डालना चाहा, उन्होंने कहा हमारा जरूरत नहीं है, फिर हमने चाहा कि हम कराची को दे, कराची के अवाम को हम ये इलेक्ट्रिसिटी दे, वो हमें नहीं करने दे रहे थे, तो फिर आपका हुकूमत ने ना सिर्फ बिजली घर बनाया,
ना सिर्फ बिजली पैदा किया, फिर इस बिजली को ट्रांसमिट करने के लिए अपना ट्रांसमिशन लाइन बिछा दिया ताकि हम अपना बिजली पैदा करके कराची के लिए, और वो पूरा का पूरा 100 मेगावाट सीधा करके इलेक्ट्रिक के पास आता है, उसका सबसे कम रेट के इलेक्ट्रिक वहां से खरीद के कराची के आवाम के लिए। और ये हमारा काम से हमारा जिम्मेदारी हो, शायद टेक्निकली अगर ना भी हो टू एज फार एज द इलेक्ट्रिसिटी इज कंसर्न, लेकिन हमारा फर्ज है कि हम अपने आवाम के मसाइल में कमी की। यहाँ के जो पानी का इश्यूज है, मुसलसल चाहे वो इस्सा का लेवल हो या चाहे हमारा हुकूमत का रिप्रेजेंटेशन है, वहाँ नेशनल असेंबली में भी सेनेट में भी हम अपना आवाज उठाते रहते हैं, लेकिन अगर धाबजी को इंफ्रास्ट्रक्चर में भी इजाफा किया गया है, वहां से जो आपका पंपिंग कैपेसिटी है ताकि ज्यादा पानी पहुंचे कराची के लिए, उस पर भी काम हुआ है, तो आपका सिंध हुकूमत ने किया है। और आज आपके सामने है कि अगर करंगी में काम हुआ है, अगर मलीर में काम हुआ है, बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है, ये कुछ भी नहीं है, ये तो शुरुआत है, लेकिन अगर काम हुआ है आपने किया है, और अगर आपको आपका हक दिया जाए, हम कोई और नहीं मांग रहा है, हम अपना शेयर से ज्यादा नहीं मांग रहा, हम सिर्फ इतना कह रहा है कि जो हमारा हक है वो हमें दिया जाए, तो फिर मैं आपको दिखा सकता हूं कि हम ना सिर्फ कराची मगर पूरा पाकिस्तान का किस्मत बदल सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आपकी मेहनत जारी रहेगा, आप अवाम के नुमाइंदे हैं, आप अवाम के दुख भी जानते हैं, उनको मुश्किलात भी जानते हैं, और उनका हर मुश्किल में भी साथ होते हैं और हर खुशी में भी साथ होते हैं। ये तो कठपुतली है, ये तो जा रहे हैं, उनका हुकूमत खत्म होने वाला है। आप सबका शुक्रिया।